दोस्तों एमएक्स प्लेयर के अंदर एक ऐसा प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। आप कोई भी बड़ा साइज़ का जो वीडियो वगैरह है, कोई भी मूवी है, आप उसको ओपन करने जाते हो तो उसका साउंड अच्छे से सुनाई नहीं देता है। यहाँ पर मैंने एक मूवी को डाउनलोड किया था जो 13 एमबी का है, बहुत बड़ा फाइल है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। देन आप देख सकते हो यहाँ पर क्या शो होता है, दिस डिवाइस कुछ ऐसे करके शो होता है। ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करना चाहते हो, यहाँ पर मैं वीडियो को प्ले करूँगा तो इस वीडियो का जो भी साउंड है कुछ भी सुनाई नहीं देगा। तो आपको उसके लिए क्या ट्रिक अप्लाई करना है जिससे आप इस मूवी का जो साउंड है आप सुन सकते हो। अगर आप इस मूवी को कम एमबी में डाउनलोड करते हैं तो उसका साउंड वगैरह आप अच्छे से सुन सकते हो। बट यहाँ पर जो क्वालिटी का बात भी आती है तो आपका क्वालिटी जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब देखने के लिए मिलती है। जो भी मूवी आप डाउनलोड करोगे, अगर कोई भी मूवी पर क्वालिटी नहीं है तो उसको देखने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन आज हम बताएँगे, तो कैसे आपको इसको ठीक करना है, चलिए हम जानते हैं। यहाँ से हम इसको बैक कर लेते हैं, ठीक है? मैंने इसको सीधे बैक कर लिया है। एंड आप देख सकते हो दिस ऑडियो फॉर्मेट कुछ ऐसे करके लिखा हुआ आता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है, तो चलिए हम यहाँ से क्या करते हैं, आपको क्रोम को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है, आप अच्छे से वीडियो को देखिएगा एंड उसके बाद जो है आप वो ट्रिक अप्लाई करिएगा। 100% आपके फ़ोन में ये वर्केबल होने वाली है। एंड आप वीडियो को अगर लास्ट तक देखोगे तो ज़रूर आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप लास्ट में कमेंट भी करोगे कि आपका वीडियो हेल्पफुल रहा। तो चलिए हम यहाँ से सर्च कर लेते हैं एंड यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है, एम एक्स प्लेयर ए आई ओ जिप, आपको कुछ इस तरीके से सर्च कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको पहली वाली वेबसाइट या दूसरी वाली वेबसाइट पर आप क्लिक कर सकते हो। चलिए हम पहले वाले वेबसाइट पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो एक डाउनलोड का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको एक जिप फाइल डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। तो आपको ये फाइल जो है डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद जाके आप जो है कोई भी मूवी, चाहे जितना भी बड़ा फाइल हो, आप उस मूवी का साउंड जो है इजीली सुन सकते हो। तो ये एक कोड के कारण होता है जो कि इस फाइल में है। तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना है एंड इसको एम एक्स प्लेयर के अंदर इंपोर्ट कैसे करना है वो भी मैं आपको वीडियो में लास्ट तक बताऊंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड के बटन पर क्लिक करना है, एक ऐड शो होगा तो आपको इसको स्किप कर देना है। जैसे आप स्किप करोगे यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और डाउनलोड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, पहले वाले लिंक पर क्लिक कर लेना है एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ ही सेकंड में जो है यहाँ पर डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। जो आपका इंटरनेट के हिसाब से यहाँ पर आपका फ़ाइल जो है डाउनलोड होगा। तो मेरा फ़ाइल जो है डाउनलोड हो चुका है। यहाँ से हम बैक करते हैं एंड सीधे आपको एम एक्स प्लेयर के अंदर चले जाना है। यहाँ पर आपको बोलेगा कस्टम कोडेक, आप देख सकते हो द फॉलोइंग कोडेक फाइल इज़ फाउंड। तो यहाँ पर जो ये फाइल देखने के लिए नहीं मिल रहा है तो आपको इसको कैसे इंपोर्ट करना है, यहाँ से हम इसको कैंसिल कर देते हैं एंड आपको यहाँ से भी बैक कर देना है। यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल वाला ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो डिकोडर बोल के एक ऑप्शन है जो कि 3 नंबर पर है, आपको इसको क्लिक कर लेना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, सबसे लास्ट में जाना है और आप देख सकते हो कस्टम कोड सी, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने जो भी फाइल पर वो आपने जो फाइल जो है आपने डाउनलोड किया है, आपको उसको यहाँ पर फाइंड कर लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक फ़ाइल बना लिया है एम एक्स प्लेयर आई ओ जिप। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर मैंने वो वाला फ़ाइल ऐड कर दिया है। तो मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पर सिलेक्ट करते ही रिस्टार्टिंग ऐप द रिलोड कोड सी। तो आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर लेना है एंड ये ऑटोमेटिक जो है एम एक्स प्लेयर से बैक हो जाएगा। देन अभी आपको क्या करना है, इसको यहाँ से मिनिमाइज से रिमूव कर देना है। सभी को मैं रिमूव कर देता हूँ एंड आपको फिर से यहाँ पर एम एक्स प्लेयर को ओपन कर लेना है एंड अभी जो है आपका वो प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। देन मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम एमएक्स प्लेयर को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हम ओपन करेंगे आप देख सकते हो कुछ ऐसा इंटरफेस वगैरह शो हो जाएगा। तो आपकी जिस भी फाइल के अंदर आपका जो वीडियो है आपको उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा डाउनलोड पर है तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एंड ये वाला जो है आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा फाइल का नेम जो है चेंज वगैरह हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो योर फॉल्ट, इस मूवी को मैंने कल डाउनलोड किया था और इसका जो फाइल है आप देख सकते हो, 3 डॉट पर क्लिक करके मैं इसको दिखा देता हूँ कितना बड़ा फाइल है। तो यहाँ पर हम प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक कर लेते हैं एंड आप देख सकते हो ये जो फाइल है 14 जीबी का है, ये जो मूवी है। तो यहाँ से हम ओके कर लेते हैं एंड अभी हम इसको ओपन करेंगे। देन आप देख सकते हो इसका साउंड भी आएगा, सब कुछ एकदम सही हो जाएगा। तो यहाँ से हम इसको
तो आप देख सकते हो इसका जो साउंड वगैरह है सब कुछ यहाँ पर प्ले हो रहा है। तो ज़्यादा देर तक मैं इसको प्ले नहीं कर पाऊँगा क्योंकि कॉपीराइट की दिक्कत भी आ सकती है, तो हम यहाँ से बैक करते हैं। एंड 100% आपका जो ये ट्रिक है ये वर्केबल है, आप इसको अप्लाई करके एक बार देख भी सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, वीडियो पर एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो जाते-जाते एक बात बोल के जाता हूँ, जिस किसी भाई का नहीं होता है, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं इसका सॉल्यूशन भी ला के दूँगा। तो मिलते हैं जल्दी किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड टेक केयर।